સંરક્ષણ મંત્રી રાજનાથ સિંહ આજે મલેશિયાના કોલાલોમપુરમાં બારમી આસિયન સંરક્ષણ પ્રધાનોની બેઠક એડીએમએમ પ્લસમાં ભાગ લીધો છે આ બેઠકમાં તેઓએ પંદર વર્ષનું પ્રતિબિંબ અને ભવિષ્યની કાર્યસૂચિની થીમ ઉપર ફોરમને સંબોધિત કર્યું હતું એડીએમએમ દક્ષિણ પૂર્વ એશિયન રાષ્ટ્રોના સંગઠન આસિયાનમાં સર્વોચ્ચ સંરક્ષણ સલાહકાર અને સહકારી સંસ્થા તરીકે સેવા આપે છે સંરક્ષણ મંત્રીના આ પ્રવાસથી ભારતની એક્ટ इस नीति ने वेग मिले संरक्षण मंत्री जानवि कि समुद्री मार्गों की सुरक्षा भारत की टोचनी प्राथमिकता है तमें एम पर कहूंत कि वर्ष 2026 छवीस में आसियान भारत दरियाई अभ्यास आंतरराष्ट्रीय फ्लीट समीक्षा भारत में योजा ये मेरे लिए सम्मान की बात है कि आसियान डिफेंस मिनिस्टर्स मीटिंग प्लस ये पंद्रह वर्ष पूरे होने के अवसर पर मुझे इस डिस्टिंग्विस्ड गैदरिंग को संबोधित करने का मौका मिला है यह एक ऐसा मैकेनिज्म है जो हमारे साझा इंडो-पैसिफिक रीजन में पीस स्टेबिलिटी और कोऑपरेशन का आधार स्तंभ बन चुका है जब एडीएमएम प्लस की शुरुआत वर्ष 2010 में हनोई में हुई थी तो यह आसियान की दूरदर्शी सोच का प्रतीक था भारत की इंडो-पैसिफिक सिक्योरिटी विजन डिफेंस कोऑपरेशन को इकोनॉमिक डेवलपमेंट टेक्नोलॉजी शेयरिंग और ह्यूमन रिसोर्स एडवांसमेंट के साथ जोड़ती है सिक्योरिटी ग्रोथ और सस्टेनेबिलिटी के बीच के इंटरलिंकेज की यह कड़ी ही भारत और आसियान की पार्टनरशिप की असली भावना है